Okay, everybody, we're reconvening now. So I'm very excited to have this conversation with between Dr. Jitendra Vasava and Sri Ashokbhai Chaudhary. First I want to introduce Sri Ashok Chaudhary. So he's a senior Gandhian leader. He's a senior Adivasi activist. Probably anyone who has done anything in Gujarat, you know, social issues, Adivasi issues, knows his name. He's from southern Gujarat, and both his father and mother were very active in the Gandhian struggle, the freedom movement. His mother was very close to Kasturba Gandhi, and his mother actually taught Kasturba how to read and write, and they were in jail together in Pune. So that's a very interesting story. And his family donated land for one of the ashrams, Verchi Ashram, which was one of the famous ashrams in Jugatram Dave, who Bina mentioned, one of the coterie, went and established in Adivasi villages. And Ashokbhai's family and Ashokbhai's village has been very much involved in the ashram, and he is a trustee of Verti Ashram. Ashokbhai also has been part of the Adivasi Ekta Parishat, which is over a group that is spread over 14 different states of India, and they're promoting Adivasi cultural unity and cultural and political unity. He's one of the senior members and one of the leading figures in that movement. He was also part of the delegation in 1992 to represent India's Adivasis in the Earth Summit at Rio de Janeiro. So we're very happy to have him. And he'll be speaking about the history of the Gandhian movements and the impact on today's struggle. And with us also, who will be, so it's not a lecture, we're having more of like a discussion or interview type thing. And interviewing him will be Dr. Jitendra Vasava, who is, Dr. Jitendra Vasava completed his PhD from Sardar Patel University in Anand. He is a native of Sakbara in South Gujarat. And he was a former faculty. This is where we met, at Adivasi Academy in Tejgarh. And then he was a faculty at Sakbara College. And now he left the college profession to start an organization called Adivasi Sahitya Academy, which tries to promote Adivasi languages and Adivasi and literature and by Adivasi writers in many different states. So he's been the sub-editor or editor of many journals. Like, for instance, he was the sub-editor of Adilok, which is a Gujarati language magazine, which is all over Gujarat for different Adivasi issues. He was the editor of Lakara, which was a magazine produced in different Adivasi languages. And he's written a few books about the Rathwa community, Mauchi community in Gujarat. He's written a book on the Eighth Schedule language, on Eighth Schedule languages, and on the Gujarati Adivasi Sahitya movement. So, and if you are interested, please check out the Adivasi Bharat YouTube channel. This is a channel run by Dr. Vasava, and it's very informative. He interviews Adivasis from all over the country on various issues and puts them on the channel. So it's very interesting. So
I would like to welcome both of you today, and thank you for being here, and we look forward to your talk. So I'm going to hand it over to you if you want to start. And Jitubhai, you can start. Yes, I'm listening. Yes, you can start. I'm listening. अभी बात शुरू कीजिए फिर हम जी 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 तो अशोक भाई कुछ इंट्रोडक्शन शुरू करेंगे और कुछ भूमिका जो आदिवासी मूवमेंट की पश्चिम भारत में जो रही थी गांधीयनों के आने के पहले तो वहीं से कुछ पूर्व भूमिका बना के हम बातचीत शुरू करते हैं तो हम अशोक भाई बात करेंगे तो IIT गांधीनगर फ्लिंडर यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन भारत सरकार यह सबका शुक्रिया कहते हुए आप सब जो कुछ भी शरीक हुए हैं इस वेबिनार में सबको आपकी जय हमारी ओर से जोहार वैसे ये भूमिका मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप लोग इस इलाकों के बारे में थोड़ा जान सको क्योंकि बिफोर गांधी मैनी मूवमेंट्स वेर और बहुत कुछ हो रहा था तो इसलिए उस जब से विक्टोरिया ने 1857 के बाद जो भारत का शासन संभाला उसके बाद जो कानून बनाना शुरू किए और उसमें जो फॉरेस्ट एक्ट बनाया तो फॉरेस्ट एक्ट बना के जो फॉरेस्ट था वो सरकार ने खुद के नाम कर लिया तो वो सरकार की प्रॉपर्टी फिर लैंड सेटलमेंट हुआ तो फिर जो कुछ भी जमीनें थी वो प्राइवेट ओनर्स के पास जाने लगी तो ये एक सिनेरियो था और इसमें कई लोग बाद में थोड़ा थोड़ा चैरिटी वर्क भी शुरू हुआ आप सब लोग जानते हैं कि थोड़ा थोड़ा एजुकेशन भी हमारे इलाकों में शुरू किया वो जो प्रिंसली स्टेट्स थे तो उस वक्त जो हिंदुस्तान था खास तौर पर जो पश्चिम भारत था वो भी प्रिंसली स्टेट में बटा हुआ था और जो पश्चिम भारत हमारा है वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में उस जमाने में जो ब्रिटिश जो रूल था इसमें बॉम्बे प्रेसिडेंसी में आता था तो इस तरह इस इलाके में राजा थे फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट भी थी और आदिवासी लोग रहते थे गैर आदिवासी लोग तो ये जो इलाका था इसमें हमारे इलाके में बड़ौदा स्टेट के गायकवाड़ थे तो उन्होंने हमारे इलाके में एजुकेशन का काम पहले शुरू किया 1984-85 तो इसलिए उस जमाने में आदिवासी लोगों में एजुकेशन शुरू हुआ तो वी स्टार्टेड टू लर्न इन 1985 बिकॉज सयाजीराव गायकवाड़ द किंग ऑफ बड़ौदा स्टेट हैड स्टार्टेड द स्कूल्स तो इन 1890 मेनी पीपल हैव लर्नड अप टू 6th स्टैंडर्ड एंड दे स्टार्टेड टू टीच द ट्राइबल्स इन ट्राइबल एरियाज सो दे बिकम द टीचर्स तो इस तरह 1888 में एक और कानून बनाया अंग्रेजों वो कानून ऐसा था कि आपको लिकर पी सकते हैं लेकिन लिकर बना नहीं सकते तो जो जमीन थी उसका सेटलमेंट होने लगा था सर्वे होने लगा था और वो प्राइवेट लैंडलॉर्ड्स को दी जा रही थी उसमें एक दूसरा ये कानून आया कि ज्यादातर जो आदिवासी इलाकों में लोग थोड़ा शराब इस्तेमाल करते हैं तो वो शराब वो पी सके लेकिन बना ना सके ऐसा कानून हुआ और इसमें से एक्साइज या इनकम बनाने का सोचा गया और इसलिए उस चीज से हमारे लोग काफी
जो ठेकेदार थे दारू बनाने के और जमींदार थे मनी लेंडर थे उनके पास भी जाने लगे क्योंकि पैसे उनके पास थे। तो ये एक स्थिति हुई और 1899 में यहाँ अकाल हुआ, तो उसके तहत भी कई जमीन है आदिवासियों की लैंडलॉर्ड्स और मनी लेंडर्स के पास जाने लगे। तो ये सब देखते हुए हमारे इलाके में जो हमारे कनेक्टिंग नेबरिंग स्टेट्स है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और गुजरात, इसके कुछ जो आदिवासी लीडर्स थे उन लोगों ने मिलकर 1903 में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, इसको काली परिषद यानी कि ब्लैक पीपल्स कॉन्फ्रेंस ऐसा नाम दिया। फिर इसका फॉर्मल स्वरूप 1905 में उन लोगों ने किया, लेकिन उन्होंने ये एक तो ये सब जो एक्सप्लोइटेशन हो रहा था इसके बारे में जागृति शुरू करने की शुरू की कि हमारी जमीनें जानी नहीं चाहिए। फिर जो कुछ भी नशा वगैरह कर रहे थे और जो हमारी जो सामाजिक जो रीति रिवाज थे उसमें भी कुछ सुधार हो ऐसा करके, और एजुकेशन शिक्षा, क्योंकि जो शुरुआत की थी वो पढ़े लिखे लोगों ने ये संगठन बनाने की शुरुआत की। फिर वो साथ में मिले 1911 में, तो उस वक्त उन लोगों ने सोचा कि हम लोग जमींदारों के खिलाफ तो आंदोलन करते हैं, मनी लेंडर्स के खिलाफ आंदोलन करते हैं, लेकिन सरकार जो है वो सरकार फिर राजा की सरकार हो या ब्रिटिश सरकार हो वो उनके साथ, इसलिए हम लोगों को उनके खिलाफ भी लड़ना पड़ेगा। तो फिर 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से आए और साउथ अफ्रीका में आप लोग जानते हैं साउथ अफ्रीका का पूरा इतिहास, साउथ अफ्रीका का आंदोलन का, तो इसमें गांधी ने वहां जो यहाँ देश से लोग गए थे, भारत से लोग थे, उनके लिए आंदोलन वहां किया। तो उनके परिचय में कई लोग थे जो साउथ गुजरात में भी थे। तो गांधी फिर जब 1915 में आए तो फिर पोरबंदर जो उनका नेटिव था वहां से छोड़ के वो अहमदाबाद में आए, स्टार्टेड कोचरम आश्रम गए और फिर वो साउथ गुजरात में आए। 1916 में ही विजिटेड सूरत एंड द एरिया ऑफ सूरत डिस्ट्रिक्ट साउथ गुजरात सदर्न। तो उस वक्त वो क्योंकि वैसे सौराष्ट्र में ज्यादा आदिवासी लोग नहीं थे, आदिवासी थे ही नहीं ऐसा हम लोग कह सकते, इसलिए उनके कंसेप्ट में आदिवासियों के बारे में कुछ ऐसा ये डिफरेंट आइडेंटिटी है या डिफरेंट कल्चर है या उनकी कोई डिफरेंट जीवन शैली है, उनका दर्शन है, ऐसी कुछ बातें उनके ख्याल में होगी ऐसा लग नहीं रहा। लेकिन फिर 1916 में जब इस इलाके में आए तो फिर वो सब लोगों को मिलके चले गए, लेकिन धीरे धीरे फिर हमारे जो आदिवासी लीडर्स थे वो देखते रहे कि गांधी देश में आए हैं तो वो करते क्या है। तो उन्होंने देखा कि गांधी अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रहे थे, बदल रहे थे। वो वैसे बैरिस्टर होके आए थे तो शूट बुट वगैरह उन्होंने छोड़ दिया, इस देश का जो परिवेश था वो पहनने लगे, उन्होंने अपना परिवार भी ऐसे छोड़ दिया, उन्होंने आश्रम बना लिया, आश्रम में आ गए, सब संपत्ति भी छोड़ दी, इसलिए त्याग भी कर दिया। तो फिर उन लोगों ने सोचा कि ये जो आदमी है वो गरीब लोगों का कुछ करेगा, जो वंचित समूह है उनके लिए कुछ करेगा, ऐसा थोड़ा थोड़ा भरोसा उनको। और फिर 1920 के आसपास उन लोगों ने दे रोटे लेटर टू महात्मा गांधी कि वी आर आल्सो इंटरेस्टेड टू जॉइन द फ्रीडम स्ट्रगल। तो फिर गांधी तो तुरंत नहीं आ सके, लेकिन ही सेंट हिज सन रामदास गांधी टू बारडोली और बारडोली में स्वराज आश्रम की शुरुआत हुई 1992 में। एंड इन 1923 महात्मा गांधी सेंट हिज वाइफ कस्तूरबा गांधी एट शेखपुर महुआ विच इज नियर द सूरत
it is in the tribal area, that village, where the Kali Paraj Parishad conference was organized. So Kasturbai was the first non-tribal chairperson at that time. The tribals have accepted the non-tribals. Otherwise, previously they were organizing with conferences, but they were not accepting tribals. Tribals participation. So then the direct connection with the Kasturbai was Osaka was there. So then 1924 mein Mahatma Gandhi had come to our area, and in beginning of the 1925 there was a Kali Paraj Parishad at Vedchi, and my mother's grandfather was the chairperson of the conference welcome committee. So then he came to my mother's house only at that time, and then the ashram was in my mother's house at that time. So then he connected with the directly connected with the Adivasi people from 1924. He again came in 1926. And at that time, the many activities, because Gandhi had started the spinning and weaving, and that was also, we can say that Adivasis were also spinning before also, but they have different instruments. So hand spinning and hand woven art is there in the tribal groups. So उन्होंने गांधी ने थोड़ी technology उसमें विकसित की और एक चरखा बनाया. तो चरखा लोग काटने लगे, लेकिन इसके पहले अगर पश्चिम भारत का थोड़ा सिनेरियो देखे तो 19वीं शताब्दी के शुरुआत में राजस्थान और गुजरात के बॉर्डर में मानगढ़ एक इलाका है जिसमें ब्रिटिशर्स के सामने और वहां के जो लोकल प्रिंसली स्टेट था उसके सामने एक बड़ा विद्रोह हो चुका था, और 1913 में 1500 से ज्यादा आदिवासी लोग मरे थे उस गोलीकांड में. तो ये एक हादसा उस इलाके में हुआ था. फिर वैसे ही अलग अलग जो प्रिंसली स्टेट थे हमारे, वो प्रिंसली स्टेट में हमारे जैसे हमारा जांबू घोड़ा है, तो इसमें नायक जो हमारे भील आदिवासी थे तो उन लोगों ने विद्रोह किया था. फिर हमारे जो साटबारा इलाके में है तो वहां भी भीलों ने विद्रोह किया था. हमारा सोनघर इलाका है साउथ गुजरात का, तो वहां भी भीलों ने विद्रोह किया था. ये सब हर जगह पर विद्रोह चल रहे थे. फिर हमारे जो खानदेश के महाराष्ट्र के कनेक्ट इलाके है तो वहां भी विद्रोह हुए थे, और वो ऑर्गेनाइज होने की कोशिश कर रहे थे, संगठित होने की कोशिश कर रहे थे. तो इससे ऐसी ऐसी परिस्थिति में गांधी हमारे इलाकों में आए. हाँ, तो उसमें एक सवाल ये अशोक भाई बनता है कि गांधी, ये पूरी एक आदिवासियों की मूवमेंट चल ही रही थी और उसमें पूरे देश में जिस तरह से मूवमेंट चल रहे थे, इन सारी मूवमेंटों को छोड़ करके गांधी आदिवासी इलाकों में ही क्यों आए? तो इसमें बात तो बिल्कुल साफ थी कि सबसे ज्यादा अगर कोई वफादार थे इस देश के लिए तो वो आदिवासी ही थे. उनका कोई दूसरा वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं था, उनको कोई देश विदेश में जाना नहीं था, उनको कोई इंडस्ट्री डालनी थी नहीं थी, उनके कोई व्यापार करना नहीं था. तो एक तो बिल्कुल ये भोले भाले लोग थे, साफ सुथरे. उनके दिमाग में कुछ ऐसा नहीं था, स्वार्थ जैसे कोई, महत्वाकांक्षा जैसे कोई बात, एस्पिरेशंस में नहीं थे, ड्रीम्स भी नहीं थे. दूसरी बात यह थी कि सबसे बड़ा जो आदिवासियों की आप इसको विशेषता भी कह सकते हैं, पिक्युलरिटी भी कह सकते हैं, कि आदिवासी लोग प्रकृति के साथ बड़े हुए, तो वो अटमोस्ट फ्रीडम, स्वतंत्रता के वो चाह. इसलिए सबसे ज्यादा आकर्षित करने वाले हमारे जो आदिवासी स्ट्रगल्स के बारे में जो स्टडीज सामान्य स्तर पर जो
बुद्धिजीवी लोग या रिसर्चर्स का शोध करते हैं, तो वो ज्यादातर क्या है कि जो इश्यूज, लोकल इश्यूज और छोटे छोटे जो इश्यूज होते हैं उन पर वो कॉन्सेंट्रेट कर देते हैं। लेकिन हर इश्यू के पीछे आदिवासियों का जो परसेप्शन है, वो उनकी सोवरेनिटी, उनका जो फ्रीडम है, वो फ्रीडम चला जाता है, उसके लिए वो संघर्ष में उतरते हैं। ठीक है, कोई लैंड से शुरू करे, कोई फॉरेस्ट से शुरू करे, ये बात अलग है, लेकिन उनकी जो कॉन्सियसनेस होती है वो कॉन्सियसनेस फ्रीडम की होती है। तो ये चीज बहुत ही अनुकूल थी, वो आदिवासियों में थी, इसलिए वो कोई चीज नई उसमें पैदा करने की नहीं थी। और स्वतंत्रता के लिए वो जी जान ऐसे सैनिक चाहिए थे, हाँ जी जान वो लगा देते, समर्पित हो जाते। दूसरा ये था कि जो नॉन वायलेंट स्ट्रगल थी उसमें जो कुछ भी सहना पड़ता था, वो सहन करने के लिए तो थोड़े मजबूत लोग चाहिए और डिसिप्लिन लोग भी चाहिए, जो कहा माने ऐसे भी लोग चाहिए, क्योंकि ऐसा तो था नहीं कि जैसे मिलिट्री में ट्रेनिंग देते हैं वैसे ट्रेनिंग देते हैं। ये तो पूरा जो स्ट्रगल था वो एक अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने का स्ट्रगल था, क्योंकि ये जैसे मेन स्ट्रीम है उसके खिलाफ जाने का था, क्योंकि मेन स्ट्रीम ये था कि हिंसा को हिंसा से सामना किया जाए, वो एक मेन स्ट्रीम था, ताकत को ताकत से सामना किया जाए, वो मुख्य धारा थी। मुख्य धारा ये थी कि राज्य किया जाए, सत्ता हथियाई जाए। तो गांधी का मकसद भी वो नहीं था, गांधी का जो मकसद था वो तो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पावर था, ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं था। तो हिंद स्वराज की भी जो अगर शुरू की जो बात उनकी उन्होंने जो सोचा था और आखिरी बातों में उन्होंने वो चीज रखी थी, तो उनका मकसद भी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द सोसाइटी थी, नया समाज बनाने का था, नहीं कि भारत को मजबूत हिंदुस्तान बनाने का था। तो ये जिस तरह से गांधी का पूरा विचार आदिवासी एरिया में आया और आश्रमों की जो एक व्यवस्था जिस तरह से डेवलप होती चली गई, तो इस आश्रम व्यवस्था से आदिवासी जीवन पर क्या प्रभाव? मूल रूप से तो क्या है कि आश्रम ज्यादातर आदिवासी इलाकों में ही बने, दूसरे लोगों ने उसका स्वीकार ही नहीं किया, क्योंकि आदिवासी लोग तो सामूहिकता में रहना पहले से शुरू थे, वो जीते ही थे, वो सामूहिक ही रहते थे, और आश्रम प्रॉपर्टी कॉन्सियसनेस नहीं था आदिवासियों, इसलिए जब ये लैंड सेटलमेंट भी हुआ तो आदिवासियों ने मेरी जमीन थी ऐसा कह के कोई क्लेम्स ज्यादा नहीं सरकारों में नहीं किए, वो सरकारों के पास गए ही नहीं, जो अभी भी लोग हमारे भुगत रहे हैं बेसिकली। लेकिन ये व्यवस्थाएं ऐसी बन जाएगी ऐसा नहीं था, उन्होंने एक अलग बातें गांधी करते थे, और जब जब हमारी परिषदों में आए और 11 परिषद में वो इस इलाके में आए बिफोर इंडिपेंडेंस, यानी कि 11 साल तक वो इस इलाके में ऐसे आते रहे हमारे, तो इसलिए मतलब आश्रमों का क्या असर रहा? आश्रम हमारे यहाँ जो तो स्वाभाविक, बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि गांधीयनों के आश्रमों से आदिवासियों पर हिंदूकरण का एक प्रभाव रहा है, तो हाँ तो ये चीज थोड़ी दूसरे ढंग से भी हम लोगों को लेना चाहिए कि एक तो जो अंग्रेजों के साथ ईसाई मिशनरी भी आए, तो ईसाई मिशनरियों ने भी अपना एजेंडा उनका भी था ईसाई बनाने का साथ साथ में और उनका शासन चलाने का, ये दोनों उनके एजेंडे थे। तो उसके उसको देख के फिर उन लोगों को भी लगा होगा कि हमारा भी एक एजेंडा ऐसा होना चाहिए कि हमारा धर्म भी आगे चले। तो आश्रमशाला में भी प्रार्थना वगैरह से जो शुरुआत हुई वो ठीक है कि सर्वधर्म प्रार्थना हम लोग कहते थे, लेकिन ज्यादातर तो हिंदू धर्म की प्रार्थना है आश्रमों में, तो ये तो हुआ आश्रम की जो आपने जो पूछा है इसके बारे में, तो धार्मिक जो थोड़ा इम्पैक्ट हुआ आदिवासियों पर, लेकिन इसके साथ साथ शिक्षा का भी एक व्यापक प्रसार प्रचार हुआ, जो ईसाई मिशनरीज कर रहे थे या सरकार ब्रिटिश कर रही थी वो मैकोले का एजुकेशन कर रही थी, मेन स्ट्रीम
ऑफ द सोसाइटी, और इन लोगों ने नई तालीम, बुनियादी तालीम गांधी ने कहा, जो बुनियादी शिक्षा का आश्रमों में शुरुआत की। लेकिन आजादी तक तो ज्यादातर शिक्षा नहीं थी, ज्यादातर तो स्वतंत्र संग्राम के सेनानी पैदा करने का ही मकसद था, और इसके लिए वो खादी और जो गांवों के उद्योग है, गृह उद्योग है, उसको बढ़ावा देने का उन लोगों ने काम किया। उसके लोगों का ये भी मानना है कि जिस तरह से गांधीयन आए तो एक आदिवासियों को आदिवासी सुधरे नहीं है, मतलब असभ्य लोग हैं, उनको सुधारना है, ये भी एक कॉन्सेप्ट लेकर के आदिवासी एरिया में आए ऐसा। ये तो पूरी दुनिया का ऐसा ख्याल है कि आदिवासी असभ्य, तो आदिवासियों के पास कुछ सीखा जाता है ऐसा किसी ने सोचा ही नहीं था वैसे। और जो लोग भी ज्ञान लेते थे तो वो अपने नाम चढ़ा देते थे, जैसे अभी भी ज्यादा संशोधनों में हमारे जो नॉलेज सिस्टम है, जैसे वनस्पतियों के बारे में हमारा ज्ञान है कि कृषि के बारे में हमारा ज्ञान है, तो ये सब चीजों का जो हमारा ज्ञान था वो खुद के नाम पे चढ़ा देने का चलता है। और किसी को भी ऐसा लगेगा क्योंकि, और कई तरह से एक ऐसा भी लग रहा था, सब लोगों को लगता भी है कि हमारा जो तरीका है, हमारा जो राज्य चलाने का तरीका है, हमारा जो आर्थिक व्यवस्थाएं है, हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है, हमारी जो सांस्कृतिक व्यवस्था है, वो ही बराबर व्यवस्थाएं है, ऐसा सबका मानना भी, वो मान भी रहे आदिवासी ऐसा नहीं करेंगे तो, क्योंकि क्योंकि जैसे गांधीयनों के आश्रम में जिस तरह की एक्टिविटी शुरू हुई तो एक आदिवासियों में अंधश्रद्धा, कुरिवाज, ये सारी बातों को भी निकालना है, ये चला। और बहुत सारे गांधीयन हिंदू धर्म, जैसे आदिवासियों का कोई आस्था का स्थानक है, कोई जगह है, प्लेस है, तो उसको किस तरह से उसको हिंदूकरण में उसका रूपांतरण करना, ये सारी बातें चली, तो उसमें क्या प्रभाव रहा आदिवासियों को? पर नहीं, आदिवासियों को भी जो पढ़े लिखे आदिवासी होते थे वो आदिवासियों को तो वो वहां ही पढ़ने लगे, इसलिए उनको तो लगने लगा कि ये तो बराबर है, आदिवासियों को सुधारना ही पड़ेगा, हम दारू पीते हैं वो अच्छा नहीं है, हम पत्थरों की पूजा करते हैं वो अच्छा नहीं है, इसलिए वो पत्थरों के बदले मूर्ति लाए। इसमें तत्व की दृष्टि से या श्रद्धा अंधश्रद्धा की दृष्टि से तो कोई फर्क नहीं था, लेकिन इसके बारे में ज्यादा लोगों ने सोचा नहीं। और फिर एक या दूसरे खेमे में आदिवासी लोग भी अंदर जाते गए, जैसे जैसे पढ़ाई ज्यादा बढ़ती गई वैसे वैसे बाह्य प्रभाव उनमें भी आता गया, क्योंकि शिक्षा में वही सिखाए, मूल्य सिखाए जाते हैं कि जो मुख्य धारा के मूल्य होते, और ये जो मुख्य धारा के मूल्य है वो बेसिकली एक्सप्लोइटेशन को आगे बढ़ाने के मूल्य है। हम प्रॉफिट शेयरिंग का मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, फिर हम राजाओं के इतिहास पढ़ते हैं, इसको हीरो दिखाते हैं, उनके उनका वो हीरोइज्म जो है इसका मतलब ही ये है कि वो काफी लोगों को मार सकते हैं, ऐसे ताकत वाले होते हैं, इसलिए वो बड़े होते हैं। तो ये सब जो वैल्यूज हम लोग जो एजुकेशन में सिखा रहे हैं, ये मूल्यों से समाज में हिंसा भी प्रस्थापित होती है, समाज में शोषण भी प्रस्थापित होता है, वो ज्यादा स्वीकृत बनता जाता है, ये गलत है ऐसा नहीं लगता है। तो पूरी शिक्षा व्यवस्था में ये सब मूल्य थे, गांधी चाहते थे कि नई तालीम शिक्षा में ये सब मूल्यों नहीं हो, और जो शिक्षा है वो हैंड, हेड और हार्ट, ये तीन चीजों को बनाने के लिए शिक्षा हो, सामूहिकता इसमें आए, ऐसा जो गांधी चाहते थे वो चीज तो किसी ने ज्यादा स्वीकार नहीं किया, और मुख्य धारा की जो शिक्षा व्यवस्था है उसने तो स्वीकार नहीं ही किया, उसने तो ठीक है अंग्रेज चले जाए लेकिन मैकोलो वाली शिक्षा चालू रहे, वैसा ही उन्होंने तो चलाया,
पर ये जिस तरह से आश्रमों में जिस तरह की एक्टिविटी चल रही थी उसमें कहीं ये नहीं दिखाई दिया जा रहा था कि आदिवासियों के जो जमीनी और जो संपत्ति के अधिकार थे उन अधिकारों पर गांधीयनों ने कुछ काम किया, ऐसा कुछ कोई प्रभाव ऐसा दिख नहीं रहा। उस वक्त का जो उन लोगों का एजेंडा था वो एक ही एजेंडा था कि पूरी जो अलग अलग राष्ट्रीयताएं हैं, हमारा देश कोई एक देश था ऐसा नहीं था, हर किस्म की, हर कौम में, कास्ट में, वर्ण में, जात भात के, गरीब अमीर में, गोरे काले में, आदिवासी गैर आदिवासी में, ये सब खेमों में हमारा देश भी बटा हुआ। तो जो मुख्य नेतृत्व, जैसे कि गांधी और गांधी के साथ के जो मुख्य लोग हैं या कांग्रेस, तो ये सब लोगों का एक ही मकसद था कि इन लोगों को इकट्ठे कैसे ताकत किया जाए और फिर अंग्रेजों के खिलाफ फोकस लड़ाई कैसे, क्योंकि आदिवासियों की जो आदिवासियों के जो मूवमेंट चल रहे थे उस टाइम तो वो तो जमीनी आंदोलन थे, साहूकारों के खिलाफ थे, रूढ़िवादियों के खिलाफ थे, ये स्टेट जो प्रीवियसली स्टेट से छोटे छोटे उनके खिलाफ थे, क्योंकि आदिवासियों की जमीन छीनी जा रही थी, आदिवासियों को मजदूर बनाया जा रहा था। तो इसके सामने गांधियों का क्या प्रभाव रहा, इसी कोई मूवमेंट में गांधियों का जो आश्रमों की जो एक व्यवस्था चली उन्होंने इसमें क्या कुछ योगदान दिया? उन्होंने कहीं कहीं, क्योंकि ये तो वर्ग संघर्ष में तो मानते नहीं थे, वो तो वर्गों का जो हित संघर्ष है वो हित संघर्ष को कैसे बिना हिंसा से मिटाया जाए इसमें मानते थे, इसलिए कहीं कहीं समझाने की कोशिश किया उन लोगों ने, वो काम उन लोगों ने किया, लेकिन मुख्य उद्देश्य तो वो आंदोलन को आगे चलाने का ही था। ऐसे दिखाई दिया है इतिहास के संदर्भ में भी आप बात कर सकते हैं कि ज्यादातर गांधीयन मूवमेंट को जो सपोर्ट करने वाले लोग थे वो भी तो उसी ना, तो 1930 में कराची में चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज का अधिवेशन हुआ, इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का, और इसके अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला थे, तो उन्होंने उस कॉन्फ्रेंस में प्रस्ताव रखा कि अभी हमको देश की जो आजादी का आंदोलन और जो कांग्रेस चला रही उसको हमको सपोर्ट करना चाहिए, और ही सेड कैटेगरिकली कि इट इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ प्रिंसिपल्स बट इट्स अ क्वेश्चन ऑफ अवर सर्वाइवल, इट्स अ क्वेश्चन ऑफ अवर ब्रेड्स, क्योंकि अंग्रेज लोग ज्यादा लाइसेंस वगैरह नहीं दे रहे थे, इसलिए जो इंडियन कॉमर्स था या इंडियन जो बिजनेस कम्युनिटी थी उनको भी दिक्कत आ रही थी। दूसरा ये भी था कि देश में एक ऐसा माहौल तैयार हो रहा था कि अभी अंग्रेज जाएंगे, तो इसलिए अपने खुद के सिक्योरिटी के लिए भी उन लोगों ने सोचा कि अभी कांग्रेस को मदद करना चाहिए, इसलिए वो लोग भी इसमें जुड़ गए। पर जिस तरह से कांग्रेस को जिस तरह से डेवलप करने की एक प्रोसेस चली, पर उसमें कहीं ये जो राजकीय एंगल से हम देखते हैं तो आदिवासियों का कोई प्रतिनिधित्व गांधीयनों ने इस विचारधारा से, आश्रम व्यवस्था या गांधीयन विचारधारा से कोई आदिवासी लीडर तैयार हुआ हो ऐसा तो हम नहीं दिखाई पड़ता है? नहीं, क्या था कि आदिवासी हमेशा जो सोचते थे वो तो शोषक के खिलाफ थे, इसलिए उनको तो ब्रिटिशरों का राज रहे या दूसरा कोई राज आए दोनों में उनको कोई फर्क नहीं, उन लोगों को तो ये शोषण की जो व्यवस्था है ये व्यवस्था को किसे दूर कर सके ऐसा उनका मानना था। लेकिन वो इतना प्रभाव, क्योंकि एक बड़े आंदोलन के सामने और ये एकदम दो तरीके से चल रहा था, एक तो ऐसा था कि हमारे देश की जो अलग अलग आइडेंटिटीज थी और जो एस्टेब्लिश आइडेंटिटीज, जैसे मुस्लिम है तो मुस्लिम इस देश के शासक है इसलिए उनकी एक एस्टेब्लिश आइडेंटिटी, हिंदू तो पहले से आए ही थे स्थापित इसलिए उन लोगों की एक आइडेंटिटी, फिर उन लोगों का जो इमीडिएट शोषण के जो भोग बने हुए विक्टिम्स जो थे, जो दलित थे,
दलित भी इतने सालों से सह रहे थे, इसलिए उन लोगों के भी एक आइडेंटिटी तैयार हो। तो आदिवासी को तो अपनी खुद की आइडेंटिटी का सवाल नहीं था, वो तो एक इंसानियत के तौर पर सोचते थे, इसलिए उनकी जो आइडेंटिटी थी वो तो ऐसे ह्यूमन बीइंग थी। इसलिए अभी हमारे बच्चों को भी अगर हम स्कूल में, आप तो आदिवासी एकेडमी में थे, और जंगल के बच्चों को हम लोग पूछते थे कि आप की कौन सी जाति है, तो हमारे बच्चे कंफ्यूजन में पड़ जाते थे कि वो पशु को पहचानते थे, पक्षी को पहचानते थे, लेकिन ये इंसानों में भी कोई जातियां है ऐसा उनको पता ही नहीं। तो मूल रूप से ये जो इंटीग्रेशन की जो बड़ी बात थी वो नेशनल इंटीग्रेशन में दब गई, मतलब आदिवासियों की एक स्वायत्त व्यवस्था थी, स्वायत्त व्यवस्था थी जो सॉवरेनिटी देती थी, वो सेंट्रलाइज्ड नहीं थी, वो बिल्कुल पीपल बेस्ड थी, लोग ही वो चलाते थे, यानी कि सेल्फ गवर्न सोसाइटी थी, तो सेल्फ गवर्न एंड सेल्फ रूल सोसाइटी, वो बिल्कुल ऑटोनॉमी वाली सिस्टम थी, और जिसमें कोई राजा नहीं रहता था या जिसमें कोई सरकार का सवाल नहीं था। और ये जो आदिम व्यवस्था थी, ये आदिम व्यवस्थाओं में से ही सारी विचारधाराओं की उत्पत्ति हुई, क्योंकि उस व्यवस्था में समानता रहती है, तो इक्वालिटी तो इसमें ही आ सकती है। जब आप श्रम करते हैं, मेहनत करते हैं साथ साथ में, पूरा जीवन यापन आप साथ साथ में करते हैं, तभी इक्वालिटी आ सकती है। तो जिस तरह से मतलब हिंद स्वराज में जो बात की गई है, एग्जैक्टली तो वही बात आदिवासियों के जीवन में आप देखते हैं, इसलिए आदिवासी ज्यादा आकर्षित, क्योंकि गांधी जो बात करते थे वो आदिवासी, वो आदिवासियों को ऐसा लगता था कि ये अपनी ही बात कर रहे हैं। इसलिए और एक बड़े नेता है तो उनको ऐसा विश्वास हुआ कि आजादी आएगी तो ये सब लोग मानेंगे गांधी का कहा, और एक नया समाज पैदा हुआ जो हम लोग चाहते थे, ऐसा वो मानते थे। मतलब जो हिंद स्वराज में जो स्वराज्य की कल्पना गांधी कर रहे हैं किस तरह का भारत होगा, किस तरह का भारत होगा, तो इसमें बहुत साफ था। उन्होंने तो दूसरी भी एक किताब लिखी, इंडिया ऑफ माई ड्रीम्स, यानी कि मेरे सपनों का भारत, तो इसमें उन्होंने बहुत स्पष्ट लिखा है, उन्होंने कहा है कि तुम ये जो ऐसी असमान व्यवस्थाएं हैं वो एक दिन भी ठीक नहीं सकती है। जैसे उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति भवन दिल्ली में और झोपड़पट्टी साथ साथ में नहीं हो सकती, तो उनके दिमाग में तो ये साफ था, लेकिन दूसरे जो लोग थे वो बिल्कुल उन सब अपने अपने इंटरेस्ट के लिए संघर्ष कर रहे थे, इसलिए जब जब उन लोगों को मौका मिला तब तब उन्होंने वार करना या उनका फायदा उठाना उन लोगों ने कर दिया। मतलब गांधी जिस तरह से स्वराज्य को एक सपना मानते थे, तो उसमें अंग्रेज रहे या चले जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कहते ही थे कि ये तो भारत का स्वतंत्र संग्राम का जो आंदोलन है वो तो एक हमारे लिए प्रतीक है, क्योंकि हम लोग भारत में पैदा हुए इसलिए भारत में लड़ते हैं, लेकिन अल्टीमेट हमारा तो ऑब्जेक्टिव ये है कि दुनिया में से गुलामी चली जाए। और इसलिए उन्होंने लिखा भी है, क्योंकि जैसे ही रेड टॉल्स्टॉय ने उन्होंने पढ़ा, तो जो स्लेवरी के बारे में टॉल्स्टॉय ने लिखा है इसमें यही लिखा है कि स्लेवरी कैसे आती है, तो स्लेवरी ये एग्रीकल्चर की शुरुआत से, धान हाँ जमीन निजी संपत्ति बनने लगी वहीं से शुरू, हाँ पशु निजी संपत्ति बनने लगी, महिलाएं पशु निजी संपत्ति बनने लगी, तब से स्लेवरी स्टार्ट हुई, फिर उसको टिकाने के लिए शस्त्र आए, फिर उसको टिकाने के लिए कानून आए, शास्त्र आए, धर्म आए, तो ये सब चीजें जो बनी वो ये जो व्यवस्था है शोषण करने की व्यवस्था है, एक्सप्लोइटेटिव सिस्टम है, उसको प्रोटेक्ट करने के ये सब संस्थाएं खड़े हुए। तो गांधी इसके खिलाफ थे, गांधी इसके खिलाफ थे, बिल्कुल खिलाफ थे, मतलब इस व्यवस्था को, हाँ इसलिए जो इंस्टीट्यूशनल जो चीजें थी उसके वो खिलाफ थे, और वो स्पष्ट रूप से उस जमाने में नहीं कह सके, लेकिन विनोबा जी 1975 में वो चीज कहे, उन्होंने कह दी कि ये इंस्टीट्यूशंस की कोई जरूरत नहीं,
नॉट ओनली दैट, नॉट ओनली इंस्टीट्यूशंस ओनली संस्थान, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो एस्टेब्लिश्ड इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रिलीजियंस है उनका भी रिलेवेंस अभी नहीं बचा. दे कांट रिजोल्व द इश्यूज ऑफ द मॉडर्न मॉडर्न एज. ये जो युग है उसके उसका समाधान वो नहीं कर सकते, ऐसा वो स्पष्ट रूप से उस जमाने में मानते थे. इसलिए उन्होंने भी स्टेटलेस सोसाइटी की कल्पना, लश्कर नहीं होना चाहिए, ऐसा हिंद स्वराज में उन्होंने लिखा है. अल्टीमेट जो हमारा ऑब्जेक्टिव है वो हमारे यहाँ से पुलिस फोर्स या लश्कर हमारी सरकार के पास नहीं होना चाहिए. ये बात इसका मतलब ये हुआ कि हम स्व पर नियंत्रण, हम स्वयं शिस्त रखें, ऐसा समाज हम लोगों को. पर जिस तरह से देश के मूवमेंट के जो लीडर थे, हाँ, और उन्होंने एक अंग्रेजों को भगाकर जो व्यवस्था है उसी को डेवलप करके भारत को चलाने का एक जो सपना ये लोग देख रहे थे गांधी जी के अगेंस्ट में, तो उसमें जिस तरह से सिविलाइजेशन को डेवलप होते हुए जिस तरह से आगे बढ़ रही थी सिविलाइजेशन, तो गांधी तो इस सभ्यता को ही असभ्यता मानते थे. हाँ. और हिंद स्वराज में उन्होंने लिखा कि भाई अगर यही सभ्यता है तो इस सभ्यता से वो उसको नफरत करते हैं, उसको मतलब नहीं मानते. नहीं तो हमारा विनाश हो जाएगा भारत का अगर इस तरह ही हम लोग भारत को भी बनाएंगे. क्योंकि इंग्लैंड की हालत के बारे में उन्होंने चैप्टर उसमें लिखा और कहा कि भाई पार्लियामेंट्री जो व्यवस्था है वो व्यवस्था अगर भारत भी वही व्यवस्था चलाएगा तो फिर हम जिस तरह के हिंद स्वराज की कल्पना करते हैं वो तो नहीं हो पाएगा. तो अभी हम लोग वो एहसास कर रहे हैं कि धीरे धीरे करके जो समाज का जो उपला तबका है वो पार्लियामेंट में जा रहा है. इसलिए पहले तो हमारे राजनीतिज्ञों ने सबका सपोर्ट लिया, लेकिन बाद में धीरे धीरे उनको समझ में आ गया कि ये मनी पावर मसल पावर ये सब का ही इस्तेमाल राजनीति में सत्ता लाने के लिए किया जा रहा है, तो क्यों नहीं हम ही उसमें चले जाए. तो जातियों का धर्मों का सबका इस्तेमाल हम लोग करते थे तो अभी वो ही लोग पार्लियामेंट में चले गए, लोगों ने भी स्वीकार कर लिया कि अभी यही व्यवस्था है, यही व्यवस्था है. तो ऐसे स्थिति में हम लोग थे और ये चीज इंग्लैंड की पार्लियामेंट में गांधी ने देख ली. मतलब इसलिए इसलिए वो पार्लियामेंट को एशिया के रूप में देख रहे हैं. एशिया का मतलब तो ये जरा खराब शब्द है, हमें उन्होंने सोचा भी था लेकिन उन्होंने कहा था कि इससे अच्छा शब्द वैकल्पिक शब्द मुझे मिल नहीं रहा है, इसलिए जब वैकल्पिक शब्द मिल जाएगा तो मैं बदल दूंगा, ऐसा भी उन्होंने कहा था. लेकिन मूल जो बात है वो बात तो सिंपल इतनी ही थी कि जिसका दबाव घट रहता है उससे वो काम करे. जो प्रतिभाशाली प्रभावशाली जो वर्ग है ताकतवर जो वर्ग है उसके कंट्रोल में ये व्यवस्था रहेगी, यही उनकी मूल बात. पर जिस तरह से ये पार्लियामेंट्री एक व्यवस्था और जिस तरह से पॉलिटिकल एक ये पर खाका जो तैयार हो रहा था देश में, तो उसमें आदिवासी इस खाके को किस तरह से, आदिवासियों का तो कोई से ही नहीं था क्योंकि थोड़ा बहुत जयपाल मुंडा ने बोलने की कोशिश किया, लेकिन जयपाल मुंडा जैसे भी पढ़े थे तो पश्चिम में इंग्लैंड में ही पढ़े थे और जो पश्चिम की डेमोक्रेसी है उससे सब आकर्षित थे, प्रभावित थे. और पश्चिम में हमारी कास्ट सिस्टम जैसी कोई व्यवस्था भी नहीं थी, इसलिए वहां उनको ज्यादा इक्वालिटी भी दिखती थी, अच्छा लग रहा था इंक्लूडिंग आम्बेडकर. इसलिए उन्होंने, और दूसरा गांधी को भी पूछा गया था लेकिन गांधी के पास भी उस समय इसका विकल्प अभी तुरंत क्या हो सकता है वो उनके पास भी नहीं था, इसलिए फिर उन्होंने ही उस वक्त स्वीकार किया कि चलो भाई अभी थोड़े समय के लिए तो ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का स्वीकार करते हैं, बाद में सोचें. तो ये चीज भी उस वक्त चर्चा में आई थी. और हम आजाद हुए उसके बाद गांधी के पास कोई समय भी नहीं बचा उसके लिए सोचे. तो ये जिस तरह से सिविलाइजेशन जो आगे बढ़ा और उसी का हम हमारे देश में भी स्वीकार करने का एक प्रयास चला, तो उसमें जो गांधी ने एक सच्ची सभ्यता नाम से हिंद स्वराज में एक चैप्टर लिखा, तो
तो उसमें जो मूल बातें उसने उन्हें उन्होंने जो करने की कोशिश की उसमें आदिवासियों का कोई दर्शन दिख रहा है आपको? नहीं, वो मूल वो धार्मिकता की बात, वो कोई इंस्टीट्यूशनल रिलीजन की बात नहीं थी, वो इंसान की मानवता की बात, इसलिए वो मानव धर्म की बात, ये खेमे में बटने की बात नहीं है। इसलिए इंटीग्रेशन ऑफ द प्रेजेंट इंस्टीट्यूशंस था, फिर वो स्टेट हो, फिर वो रिलीजन हो, फिर वो इकोनॉमिकल बिजनेस हाउसेस हो, जो कुछ भी हो, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हो, लेकिन उन लोगों का इंटीग्रेशन हो और मनुष्यत्व का विकास हो, ह्यूमिनिटी का विकास हो। इसलिए अभी हम लोग तो सुन रहे थे ह्यूमन डिग्निटी वाली बात, तो आदिवासियों में वो नेचुरल था, इसलिए आदिवासी नेचुरल राइट्स में मानते थे, वो कोई ह्यूमन राइट्स का सवाल नहीं था। एक बच्चा पैदा होता है तो माँ का दूध पीने का उसका नेचुरल राइट है, और माँ भी उसको दूध पिलाती है, वो किसी कानून में लिखा है इसलिए दूध पिलाती है ऐसा नहीं है। वो समझती है कि मुझे बच्चों को नर्चर करना है। तो जिस तरह से ये जो ह्यूमन एक जो जिसको किस शब्द में हम लोग कहें कि हमारी जो एक मूल्य है, जैसे प्यार का मूल्य है हमारा, प्रेम जो जो पूरे जो दर्शन खड़े हुए, प्रेम, सत्य, सहिष्णुता, सह अस्तित्व, ये सब जो चीजें हैं वो प्रकृति में थी। शेर भी साथ में रहता था और ससा भी साथ में रहता था, तो ये सब साथ में रहते थे, तो किसी को मारते फिरते थे ऐसा नहीं था। ठीक है, खाने का जब नहीं मिलता है और इतने सारे वायलेंट होने के बावजूद भी अपने बच्चों को वो पैदा करते थे, बड़े करते थे, ये सब चीज तो उसमें ही थे। इसलिए जो सनातन जो सत्य है वो सत्य तो यही है कि अहिंसा हमारा स्वभाव, मतलब कि आदिवासी जीवन में एक जो दर्शन था जिसको हम गांधी विचार के नाम से अभी दुनिया में पहचानते हैं, क्या वो ऐसा नहीं लग रहा है आपको कि आदिवासी वैल्यू ही थे? मुझे जरा ये शब्द आपका आदिवासी है वो बदलना चाहिए, हमको आदिवासित्व की बात हमको करनी चाहिए की बात, क्योंकि आदिवासी को भी अभी हम लोगों ने जात बना दिया देश में, इसलिए वो नहीं है। लेकिन इंडिजिनिटी जो है जिसमें वैल्यूज है, वो वैल्यूज क्या है कि जो लोग पहले से उसमें से निकल गए वो थोड़े ज्यादा दूर चले गए, और आदिवासी अभी भी थोड़े प्रकृति के साथ रहे हैं, जो प्रकृति से दूर चले गए वो ये प्रकृति के जो मूल्य है वो प्रकृति के मूल्य से काफी दूर हो गए। अगर गांधी इस तरह से जाहिर कर सकते हैं कि ये जो मैं जो सत्य प्रयोग कर रहा हूँ ये मैंने आदिवासी जीवन दर्शन से लिए हैं, ऐसा अगर कह देते हैं तो क्या होता, क्योंकि ऑलरेडी आदिवासी वही जीवन अपना यापन कर रहे हैं। उसको काफी दिक्कत होती, क्योंकि ये जो सभ्यताएं थी स्थापित, जो अस्मिताएं थी स्थापित, जो आइडेंटिटीज थी वो उनका विरोध करते उससे, तो उनकी मजबूरी थी। तो ऐसा मैं ये भी देख रहा हूँ कि जिस तरह से मतलब देश में जिस तरह का एक लीडरशिप खड़ा हो रहा था, एक मानव धर्म को विकसित करने वाला, तो उसमें जिस तरह से ये व्यवस्थाओं के खिलाफ जिस तरह से आगे बढ़ रहा था, तो इन व्यवस्थाओं ने दलितों के साथ जो एक आंबेडकर का एक चेहरा खड़ा हो रहा था, तो ये जिस तरह के ये संगठन थे वो आंबेडकर को मार सकते थे, क्योंकि वो एक अलग सी पहचान इस देश में आइडेंटिटी खड़ी कर रहे थे, तो इन लोगों ने गांधी को ही क्यों मारा? वही बात है, इसलिए सबसे ज्यादा डेंजरस सब लोगों को गांधी, क्यों? क्योंकि वो ये सब चीजें छोड़ देने के लिए गए, वो ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे थे, वो ट्रांसफर ऑफ पावर की बात नहीं कर रहे, जिसके पास ज्यादा है वो छोड़ दे ऐसा। इतना ही नहीं, वो पूरा जो कंसेप्ट है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि पैसे वाले के मन में ही पूंजीवादी सोच होता है, वो तो गरीब के मन में भी डाल दिया जाता है। इसलिए व्यक्तिगत जो सोच है, ये व्यक्तिगत सोच है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता को रखते हुए वो समाज की स्वतंत्रता को बैलेंस करना चाहते, इसलिए समाज की भी स्वतंत्रता रहे और व्यक्ति का भी विकास हो सके, ये दोनों चीजों को वो साथ में रखना चाहते।
इसलिए उन्होंने समाजवाद की बात का स्वीकार तो किया, लेकिन साथ साथ में व्यक्ति स्वातंत्र भी कैसे बचा रहे उसका सोच भी हमेशा वो करते। तो ये मूल रूप से आदिवासी जीवन दर्शन के साथ रिलेटेड ये पूरी जो एकाकी विचार, पूरी जो ये गांधीयन विचारधारा रही वो आदिवासियों के साथ नजदीकी एक रिश्ता खड़ा करने वाली है। नहीं, वो क्या था कि गांधी ने जैसे कहा है कि मेरा जीवन ही मेरा संदेश है, माय लाइफ इज माय मैसेज, तो उन्होंने जीवन में वो उतारने की कोशिश, और आदिवासी जी रहे, और आदिवासी वैसा जी रहे, मतलब इतना फर्क था। और आदिवासियों को आर्टिकुलेशन नहीं था, उनके तो जबान ही नहीं थे, वॉइस ही नहीं था, उनके पास ऐसी भाषा ही नहीं थी, तो वो तो बोलते तो क्या बोलते, वो तो जिंदा ही, वो तो जीते थे, वो ही उनका भी वॉइस था, तो वो उनके साथ शरीक हो गए। तो जिस तरह से गांधी आदिवासी इलाकों में आए थे और आपने जिस तरह से पहले बहुत सारी जगहों पर बात रखी थी उसमें सुना कि जिस तरह से गांधी आदिवासी इलाकों में आए थे और जिस तरह से आदिवासियों को आजादी के बाद आदिवासियों के जो हक अधिकार है वो उनके ऊपर सोचेंगे, ये जो एक सपना, ये जो एक कल्पना आदिवासियों के सामने रखी थी उसमें क्या हुआ? 1926 में जब गांधी जी आए तो बड़ा सम्मेलन हुआ उस जमाने में, और बहुत लोग, क्योंकि उस जमाने में 1924 में हमारे आश्रम हुआ, 1922 में बारडोली में, तो हमारे इलाकों में 500 से ज्यादा गांव में लोग खादी पहनने लग गए थे। तो 1926 में जब वापस आए तो हजारों लोग खादी पहन के आए, तो गांधी ने वो देख के कहा कि मैं पूरा देश घुमा हूं लेकिन इतने खादी वाले मैंने कहीं देखे, मतलब आदिवासियों को ही इतने से नहीं, आदिवासियों को ही नहीं, किसी देश में, पूरे देश में नहीं देखे। तो फिर उन्होंने कहा कि अभी मुझे विश्वास आ रहा है कि हम आजाद, गांधी ने वहां, फिर उन्होंने कहा कि आप आए हैं इतना पर्याप्त नहीं है, आपको मुझे ये तो चंदा भी चाहिए, आजादी ऐसी नहीं आती, आजादी ऐसे नहीं आती। उस जमाने में हमारे महिला और पुरुष सब गहने पहनते थे और रुपये तो ब्रिटिश में चांदी के ही थे, तो चांदी का हार भी महिलाएं पहनते, गले, तो वो सब जो गहने थे वो गांधी के सामने लोगों, उसको देख के फिर गांधी गदगदित हो। फिर गांधी ने कहा, और ये बात कहीं ऐसे डॉक्यूमेंट नहीं हुई है लेकिन मेरे पिताजी वगैरह, मेरे चाचा वगैरह सब लोग, मेरे परिवार वाले महाजी गांधी जी गुजरे थे ही मेरे पिताजी के घर से उस सम्मेलन में, क्योंकि उसके नजदीक था, तो उन लोगों ने सुना और उन लोगों, गांधी ने कहा कि मैं जानता हूं कि हमारे लोग तुम्हारा शोषण, लेकिन जैसे ही आजादी आएगी वैसे ये सब जो भेदभाव है, अच्छा भेदभाव मिटा देंगे, वचन दिया, वचन दिया, लेकिन क्या हुआ ऐसा जो आप पूछ रहे हैं, वो तो हम सब जानते हैं कि क्या हुआ, क्योंकि और मैं दूसरे पे, हम लोग इतना ज्यादा उन लोगों को भी विक्टिमाइज करना नहीं चाहिए, जो इंटरनेशनल जो सिनेरिया है उसमें भी अगर हमारा एक देश बना, भारत देश बना, तो उसको टिकने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, अपने वही व्यवस्था चालू रखी, तो उनको तनखा देना है, फिर एक आपने बाउंड्री बना दिए, उसका भारत का बंटवारा भी हो गया, पाकिस्तान भी बन गया, तुम्हारा इमीडिएट एक दुश्मन भी खड़ा हो गया, तो फिर तुमको लश्कर रखना पड़े, पुलिस रखना पड़े, पूरी व्यवस्थाएं करनी पड़े, उसका फिर कैसे आप लोग, उसका खर्चा कैसे निकालो राज्य का, तो ये सब चीजें उन लोगों की भी मजबूरी थी और है, अभी भी है, हमारे में से कोई भी पंत प्रधान आज बन जाए इसी ही व्यवस्था में, तो उसको भी यही करना पड़ेगा, ऐसी स्थिति तो है। लेकिन मेरे ख्याल से हम लोगों को जो स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन था हमारा, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा था कि फ्रीडम, फ्रेटर्निटी एंड इक्वालिटी एंड सोशल जस्टिस, ये जो हमारे प्रियम्बल में लिखा गया था, इसके लिए हम लोगों को जो सीरियस देश का जो बौद्धिक वर्ग है, देश का जो इंटेलेक्चुअल क्लास है, देश का जो एकेडमिक क्लास है, देश का जो अपने आप को धार्मिक बताने वाला वर्ग है,
जो त्याग करना सिखाता है बेसिकली, तो ये सब लोगों को ये जो चीजें थी और हमारे जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स थे कि धीरे धीरे राज्य जो है वो सत्ता जो है वो लोगों के पास हम हस्तांतरित करेंगे, विकेंद्रित होती है, विकेंद्रित नहीं, लोगों को देना, ये विकेंद्रीकरण एक अलग बात, लोगों के हाथ में चली जाए। हाँ, दिल्ली का पत्थर बड़ा, जैसे विनोबा जी ने कहा है, उसका छोटा टुकड़ा करके गाँव में भेजते हैं तो उसका गुणधर्म नहीं बदलता, इसलिए वो छोटे टुकड़े की बात नहीं। लेकिन जो वैल्यूज जो है, सत्ता जैसे उन्होंने कहा है, डेमोक्रेसी का जो हम लोग जो व्याख्या करते हैं उसमें फॉर द पीपल बाय द पीपल एंड ऑफ द पीपल जो हम लोग बात कर रहे हैं, तो वो जो बात है वो बात को स्पिरिट में अगर हम लोगों ने लिया हो, और हमारे देश की अगर बात करें तो भरत और राम की बात हम लोग समझे, तो भरत ने जैसा कहा कि ये जो सत्ता है वो सत्ता राम की है, मेरी नहीं है, इसलिए राम के पादुका उन्होंने सिंहासन पर, वो खुद नहीं बैठे, वो खुद नहीं बैठे। तो वैसे हमारे नेताओं को या हमारे सत्तासीन लोगों को या हमारे अधिकारी से लेकर जो भी छोटे मोटे राज्य के साथ जुड़े हुए लोग है, उन लोगों को समझना चाहिए कि दिस इज फॉर द पीपल, दिस इज ऑफ द पीपल, ये लोगों का है, ये हमारा नहीं है राज्य, तो ये उनको समझना चाहिए। लेकिन ये लोग, हम लोग समझ नहीं पा रहे हैं, ये हमारी एक ट्रेजेडी है, ऐसा ही हम लोग, इसलिए मुझे लगता है कि ये जो हिंद स्वराज और मेरे सपनों का भारत, और वैसे हमारे संविधान में भी बाबा साहब अम्बेडकर ने प्रेस में लिखा था कि ये जो आजादी है ये आजादी पॉलिटिकल फ्रीडम है, हर व्यक्ति को इक्वल वोट्स का राइट है। लेकिन इकोनॉमिकल और सोशल इक्वालिटी हम लोग नहीं ला पाए, इसलिए नई जो सरकार आएगी उसका पहला एजेंडा ये इक्वालिटी का होना चाहिए, आर्थिक समानता रहना चाहिए। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की बात हमारे देश में होना अभी तक कुछ नहीं, और इसमें देशी और विदेशी दोनों ताकत है अब उसके खिलाफ। तो मूल रूप से हम बात पूरी करेंगे अभी तो मैं ये लास्ट एक क्वेश्चन मेरा है कि क्या आदिवासी गांधी को किस नजर से अभी देखते हैं? जैसे जैसे समय आता जाएगा वैसे वैसे लोगों को लगेगा, क्योंकि अभी जिस तरह से आदिवासियों को माओइस्ट या इस तरह से नक्सलाइट या कोई देशद्रोही इस तरह का एक आइडेंटिटी देश में खड़ा किया जा रहा है, तो आदिवासी भी इसमें इस चक्कर में आ करके हिंसा की तरफ बढ़ने की कोशिश में ज्यादातर आदिवासी प्रभावित हो रहे हैं, तो क्या उसमें गांधी का क्या विकल्प रहेगा आदिवासियों के साथ? गांधी ने बार बार लोगों को वार्न किया था इसमें कि अगर आप खुद का स्वार्थ नहीं छोड़ोगे, अगर बड़े लोग जो धनवान है वो अपने संपत्ति नहीं छोड़ोगे तो कभी ना कभी हिंसक लेकिन हमने देखा है कि अमेरिका में अभी एक काले को मारा तो अमेरिका का इतना सशक्त राज्य होने के बावजूद भी उसको इतने सशक्त प्रमुख को एक घंटे के लिए बंकर में घुस जाना पड़ा, प्रोटेक्शन लेना, इसलिए लोगों के सामने जैसे ईरान में 70 लाख लोग इकट्ठे, जैसे मॉस्को में 50 लाख लोग इकट्ठे, और जब ज्यादा लोग इकट्ठे होते हैं तो हिंसा की जरूरत नहीं, तो हिंसा से नहीं लेकिन समझ के अगर लोग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ के बारे में और सबको समान सम्मान और डिग्निटी ऑफ ये जो ह्यूमन डिग्निटी की बात हो रही है तो ऐसे ह्यूमन डिग्निटी अगर हम लोग उपलब्ध करा सकते, और मेरी दृष्टि से तो मैं तो समझता हूँ कि हिंसा को कोई अवकाश नहीं, ये कोई परमानेंट विकल्प नहीं है, ये विकल्प नहीं है, ये परमानेंट चेंज नहीं हो सकता। तो परमानेंट चेंज अगर आता है तो वो खुद से ही आता है,
इसलिए हमको वो स्वीकृत करना पड़ेगा, हमको खुद ही वो स्वीकार करना पड़ेगा। तो लोगों को भी ये समझ में आ जाएगा कि हिंसा के हिंसा से हमको दूसरे ढंग से लड़ना पड़ेगा। सबको ये धीरे धीरे ख्याल आएगा और मुझे विश्वास है कि सत्ता को भी कभी ख्याल आएगा कि ये हिंसा से हम राज्य नहीं कर सकते, ये लंबा नहीं खींच सकते। तो थैंक यू सो मच, थैंक यू निशा। ओके वी हैव सम क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंस, बराबर जी। हाँ तो फिर जी जी हम थोड़ा ऑडियंस का क्वेश्चंस पूछेंगे। वो निशांत बिफोर यू टेक द क्वेश्चन कैन यू समराइज अ बिट इन इंग्लिश? या ओके सो दिस वाज थैंक यू वेरी मच अशोक भाई फॉर योर एंड आई थिंक दिस वाज अ ग्रेट वे टू एंड द कॉन्फ्रेंस बिकॉज़ इट एक्चुअली टॉक्ड अबाउट मेनी ऑफ द थिंग्स दैट वी हैड बीन टॉकिंग अबाउट। So I just took some notes. I cannot actually, you know, go over the whole thing because it was quite expansive. But, you know, I think Ashok Bhai began his talk by talking about that the before Gandhi, there were a lot of movements in among Adivasis and in, you know, in the Gujarat area, because many people think that Gujarat, this Adivasi movement started with the Gandhians, but that was not true. And Gujarat was, there was parts of Gujarat, including Ashok Bhai's area, and many of the Adivasi areas were not ruled by the British. They were ruled by the King, the Baroda state. And the Maharaj at that time made a lot of efforts and put in school education and other things. So there were certain segment of the Adivasis that got educated and were interacting with the Gandhians. You know, and there were a lot of different kind of social movements in place at that time. Also, in addition, it wasn't the Gandhians who introduced things to the Adivasis. Gandhians also took things from the Adivasis, like these ideas of spinning and these ideas, other things, you know, hand spun cloth and all of these things were already present in the Adivasi community, and Gandhi took from there. There was there were the Adivasis had already started this Black People's Conference that they called it, right? This organization in which they invited Gandhi to be, they invited Kasturba to be one of the non-tribal, Gandhi's wife to be the non-tribal member. And that Ashok Bhai's mother was part of that. And that's how they were, you know, they were put together. So Ashok Bhai talked about that. He talked about sort of why Adivasis, you know, he talked about the ashram system that Professor Bina also mentioned, and you know, he was part of the Verchi ashram. And Jitubhai asked about Hinduization. So, about, you know, because right now there is a right-wing Hinduization among the Adivasi. So Ashok Bhai responded, well, there wasn't just a simple line between it, because there was also missionary activities. And the ashrams did also raise certain kinds of awareness and raise certain kinds of, you know, a certain kind of political sort of consciousness too. So it wasn't so simple. He talked about different ideas, like about the idea of development. Right, the Gandhian. So, what the Gandhian ideas of development are, and so I think Jitubhai asked him, you know, because the Gandhians have a patronizing attitude toward the Adivasis, and in many cases they did. But Ashok Bhai also said that the Gandhians also brought in this idea of nonviolence and this idea that going against exploitation, which was you know, a very important part of the struggle, and still that's not a mainstream idea because the Indian state never really took it up in the education, in the development. And it's this thing that even now many Adivasis are fighting for,
you know, in this kind of way, against the exploitation, against this things. Then there was talk about, again, parliament, this Dhananjay's talk, extra-parliamentary and parliamentary. And Ashok Bhai was talking about how Adivasis didn't have much of a parliamentary place in that. And the parliamentary system anyway is a very westernized system, right? And the only Adivasis who really interfaced with it, like Jaipal Singh, were people who were educated abroad. So it wasn't really something that they could talk about. And then again, I think in the end that he mentioned the talk about the difference between transformation, the transfer of power and transformation, and you know, brought in this idea as also there was the idea of human dignity, and said that human dignity cannot be done without the redistribution of wealth. These are other things that sort of Gandhi's ideas have come in. So Gandhi's, there was some, you know, as Dr. Vasava pointed out, there's been some limitations, and there's been some things with the Gandhian ideas, but Ashok Bhai was also saying there's many, I think in my understanding, there was a lot of still potential in the philosophy to really, to create the autonomous thing, a Swaraj kind of for Adivasis. And Adivasis are fighting for that, even if independent India has maybe abandoned it, so to speak. I don't know. Ashok Bhai, would you like to add anything, or is that okay? Well, whatever. No, it is okay. More or less, it is okay. But the Tolstoy has written about this slavery. Slavery was exercised by the foot, by the power of the, we can say it is the war instruments. Then the laws, then the shastras, and the money. Right. But then Gandhi said, after reading the Tolstoy, he said that the real slavery is in fear and the personal interest. Right. So we have to come out from this. Right. So he was impressed by the Tolstoy. So his ideologies are based on the Tolstoy, as he read the Ruskin also. Mm. So until his last. Mm. So he also attracted an interest by the Ruskin, and he started the Phoenix Ashram on the basis of Ruskin's ideas. So these all the things. So it is not that only Gandhi was saying against the Western civilization. Right. The Western philosophers, they are also against the, and this about the parliament, it is the British scholar had written this. Right. It is something like this. So these are things are not of Gandhi himself. Right. He had a lot of British intellectuals also. Yeah, Claire, would you like to ask something? You mentioned that Gandhi's attitude towards the Adivasi was maybe patronizing, and I think maybe Bina or somebody else mentioned that as earlier. I'm thinking at that time that probably that was a general attitude, but how did that show in Gandhi's work? That kind of surprised me, I suppose. The idea of being patronizing. I don't know if Ashok Bhai said that. That was just my thing. Oh, okay. But Ashok Bhai, what perspective did Gandhi himself see the Adivasis? Maybe you could ask that. Like, kaya perspective thi Adivasiyon ne joya Gandhi ji? गांधी ने नजर तो सिंपल होती है तमाम में मनुष्य तरीके जवानी हाँ गांधी इट इज वेरी सिंपल फॉर हिम ही इज नॉट डिस्क्रिमिनेटिंग एनीथिंग बट डिस्टिंक्शन ही इज नॉट सिंपल
we are the human beings. So he has that kind of view about the Adivasis also. Because his ultimate objective is the humanity. So upliftment of the human society. Okay. Thank you. We can take a question from the Q&A here. So Dr. Ritesh, Gandhi's idea of Gram Swaraj. So how did Gandhi's idea of Gram Swaraj sort of, you know, in attract Adivasi idea? No, the villages before this state become this strong element. जब तक राज्य प्रभावी स्थिति में नहीं थे तब गांव ही सोवरेन थे. वहां तक पावर पहुंचा नहीं था, पावर के पहुंच में गांव नहीं थे, इसलिए गांव स्वावलंबी भी थे और स्वशासी भी थे. सेल्फ गवर्न विलेजेस, सोवरेन विलेजेस, देवर. और गांधी ने हिंदू स्वराज में कहा भी है कि विलेजेस विल बी द सोवरेन स्टेट्स. और वो आदिवासी इलाका जो है वो पहुंच के बाहर था राज्यों के, इसलिए वो जो ग्राम स्वराज की जो परिकल्पना थी वो वहां चलता ही था गांधी आने के पहले. तो फिर गांधी ने उसको थोड़ा अच्छी तरह से रखा, आर्टिकुलेट किया ग्राम स्वराज को, और काफी चीजें बाद में जुड़ती भी गई, जैसे विनोबा जी ने भी काफी चीजें जी, उन्होंने सब तो स्वावलंबन की बात कही. हम स्वावलंबी होने चाहिए, धान से स्वावलंबी होने चाहिए, शिक्षा में हम स्वावलंबी होना चाहिए, हेल्थ में हम लोग स्वावलंबी होना चाहिए, सेल्फ रिलायंट होना चाहिए. फिर हेलो आई थिंक some problem is there. कल्चर्स है या मनोरंजन है तो इसमें हमको सेल्फ सफिशिएंट, तो इसमें हम लोगों को स्वावलंबी होना चाहिए. Okay, so I think maybe we can, unfortunately I would have liked to ask, or I would like to have had a longer discussion with Ashok Bhai, but I think there's some problems and it's getting to 7 o'clock now anyway. So I, so maybe. Our line is on till 7:30. Acha. If he comes, fine. Otherwise, what discussion you want to have, you can do it. It is amazing to see that you could hold nearly 50 people for 7.5 hours. I think that's the top. Of course, the credit goes to all panelists, but Dotna, you and Mudit needs a lot of applause for the holding people for 7.5 hours in webinar. Yes. And I was seeing throughout there are 47, 48 in webinar people, otherwise they just come and go. So it is really impressive. Like, thank you, Dotna. Thank you, Mudit. Thank you for taking this. Thank you, Alok and Claire, for helping organize. I think any final thoughts from the panelists would be nice after hearing this on the, so maybe Dan, if you would like to maybe say some final, just some final words just end the session, and then we can just go through the panelists things. Thank you so much for including me.
It's been a really insightful session. So many diverse views on a very complex set of relations. Yes, I got the sense from the final talk that the conversation may have returned to issues around human dignity. So potentially we could revisit that, Nishant, at some point, because I didn't get the full gist, but it would be good to digest that point. Yes, I mean, Gandhi's internationalism is very important as well. Towards the end there about this sort of humanistic dimension and the significance of that, not only to Adivasis, but also to other citizens of India and worldwide. So I think, you know, there's a very rich set of issues that we should continue to explore, and I really appreciate the opportunity to have been able to participate, and great to see people. Yes, thank you so much, and I think we can continue, and I think we... Ashok Bhai has come. Oh yeah, Ashok Bhai has come, so I think, thank you very much. So, so what do you think, should we take, Alok, should we take a question or two, and then just wrap up, maybe one or... we'll take one or two questions, and then we'll go with the rest of the panelists to wrap up, if that's okay. Just sorry about this. There's some interesting questions there too, I think. Yeah. So, Ashok Bhai, what about your views on the current socio-political movements of Adivasis, like the Bhil Tribal Party in Gujarat? Statue of Unity. How can an Adivasi movement stand strong against the Hindu nationalist parties, and improvements which you have seen in Adivasi movements since independence. So the Bharatiya Tribal Party on a Bijapada Adivasi movement. ये धीरे धीरे इमर्ज हो रहा है, लेकिन उन लोगों को भी आइडियोलॉजी के बारे में सोचना पड़ेगा। इतना ही नहीं, लेकिन एलाइज के बारे में भी सोचना पड़ेगा, क्योंकि अगर पार्लियामेंटरी सिस्टम है तो आपको मेजोरिटी लानी पड़ेगी। कोई पॉलिसी चेंजेस आपको करना है तो कम से कम आपको एक बड़ा प्रेशर बना सके, इतनी तो संख्या होनी चाहिए, इतने लोग तो होने चाहिए आपके पास पार्लियामेंट, दबाव ग्रुप प्रेशर ग्रुप बन सके ऐसे। तो इसके लिए उन लोगों को सोचना पड़ेगा कि किन किन लोगों को हम शरीक कर सकते हैं, कैसे लोगों को शरीक कर सकते हैं, हमारी विचारधारा क्या होनी चाहिए, क्योंकि आज जो स्थिति चल रही है जिसमें मार्जिनलाइज्ड जो लोग हैं वो बिल्कुल किनारे पे हो गए, वो कहीं दिख नहीं, उनके बारे में कोई सोच नहीं रहा है। जो कानूनों में बदलाव हो रहा है वो टोटली एंटी पुअर हो रहा है, इसलिए अभी जो पुअर स्टेट ऑफ द सोसाइटी across the caste and class, across the caste lines, across the religion lines, हम लोगों को एक वर्ग के तौर पर भी सोचना पड़ेगा ये सब बातें। तो धीरे-धीरे सीखेंगे, ये तो एक प्रोसेस है, पॉलिटिकल प्रोसेस। ओके, एक फाइनल क्वेश्चन है, प्राची Prachi Ben. I think this is my Prachi, one we might know from Tejgarh, Prachi. Intellectual world puts forward the observation Adivasi identity was created by Gandhi, but the Adivasi was under the spell of Gandhi and Ram Rajya and was appropriated and Gandhiized. But activists like Ashok Bhai say that in fact Gandhi was under the spell of Adivasi way of living, and thus had adopted their way of living. So how does one address the dynamics, the complex mutuality between Adivasi, jo dynamic hai, Adivasi aur Gandhi ke beech mein aapne jo achhi tarah se darshaya hai. To thoda sa aur bhi aap. No, jo reality hai, jo present situation, jaise climate change hua hai, jaise corona aaya hai,
तो ये सब चीजों ने हमको सिखाया है कि अल्टीमेटली हम लोग कितना भी आगे बढ़ेंगे लेकिन पीछे होने में बिल्कुल वक्त नहीं लगता। जैसे कैलिफोर्निया में अभी कैलिफोर्निया में ये आग लगी हुई है जंगलों में, जैसे सूडान में बाढ़ आ रही है, जापान में सुनामी या बाढ़ आ रही है, भूकंप आ रहे हैं, ये सब चीजें अल्टीमेटली हम लोगों को सोचने को मजबूर करेगी कि ये जो दौर है ये दौर हम लोगों को रोकनी पड़ेगी कहीं ना कहीं। तो आप अपने आप स्वीकार करो या फिर कंपल्सन में स्वीकार करो। हाँ, तो यू हैव टू एक्सेप्ट द रियलिटी। यस डैन, yeah, you wanted to say something? I mean, it's part of this issue about how we conceptualize Swadeshi in different contexts. Mm-hmm. I think Elwin got into trouble for saying that India's Adivasis were the true Swadeshi products of India. Does anybody have any reflections on that? Right. Idea of Swadeshi. So maybe if Ashok Bhai, you want to talk and then we can open that up. Swadeshi in the sense that the total business. Swadeshi not only means that the Swadeshi industrialist here can sell his things in villages. Swadeshi means the in the limited area, the all the basic needs of the people should be produced. That is the meaning of the Swadeshi. So we should not depend on the outsiders, at least for the food or for the health or for the education or like that. So we don't have interdependence on the outer forces who are exploitative forces. That is only the thing to be, I think, execute, implement. So that is the issue basically. And not it is, if we will not get Gandhi. And Gandhi was, he was around the village maximum. You have to produce our needs. That was the belief of the Gandhi also. So that is Swadeshi, basically. And rejecting the exploitative production. Business. Can I ask you a question? Is it all right, Nisha? Yes, excellent, yes. Does anyone else want to add anything to this question of Dan's? Bina or Arjun Bhai? Would you like to add anything? I firstly must thank Ashok Bhai. It was a long, I think we met last in 2010. Ashok Bhai major Adivasi Academy IT. It was very nice to relive the memories, you know, because way back in 2001, I met Dasri Ben when she was alive. And I took a detailed interview. That time, you know, I see a transition in Ashok Bhai, you know, because when in 2001 I met, he was pretty critical of Gandhi. Now things have changed, you know. Perhaps Dasri Ben's spiritual influence is now back. So it's very beautiful to see Ashok Bhai giving those instances of some positivism or some positive thoughts about Gandhian ideology. Because that time, agar mujhe yaad hai, Ashok Bhai tab aap Adivasi Ekta Parishad ke baare mein kafi strongly believe karte the. Main aapke saath Mahan Satyagraha mein bhi gayi thi, to wo ek alag chapter tha. So it's a big transition, you know, the how things are adding on. Definitely what Dan is saying, that Adivasis are true Swadeshis. And definitely, you know, first thing, somehow I have some apprehensions about, you know, the isolationism and the whole idea of isolationism about the tribal, so-called tribal, you know, because when you say tribal, it is more of a colonial terminology. As you go in history, because that is very much needed for this time at present, because it is more about identity. When we are talking about even the humanity towards the communities,
firstly, we have to understand them as communities rather than as tribals or Adivasis. Or what do you mean by Adivasi? Like, how you connote this terminology? No, no, indigenous. Yeah, of course, exactly. That's what. So, how will you define? Like, for example, the whole I belong to a Tem community in Bundelkhand, and we have never lived out of Bundelkhand for last two generations. So, for thousands and years, we were there. So, this whole who is Adivasi and who is not, that itself is a bit debatable issue, and this is somehow is going to get big troublesome. No, it is emerging because of the other identities. Because of the other identities, because they want to establish, they retain their identities. Upper caste want to retain its identity. Other religions, they want to retain. I should come to Vedchi to discuss this in extensive, because now when I'm reinventing my identity, I feel strongly about that. We have to re-question the whole concept of indigeneity in India itself. And it needs more respectability in all dynamics, you know, and the whole tribal identity, because when I'm looking into the documents of 16th and 14th century indigeneity in Western India, there is a lot of social dynamism within them. So definitely, abhi hamare paas nayi generation hai, Jitendra Basava ji hai, and I see lots of hope in him, because he will be coming up with the new histories and new archaeologies of history, Adivasi or the Bheel identity. You may not believe, but Bheels were the kings of the Western India, and they were the strong contesting forces against the Shatrupas and Shakas, who were coming from the converted Greek zones. So it's all on to Jitendra and the new generation, who has to, and it has to come from them, you know. The narrative has to come from their sources and their kind of vocabulary. Only then it will enrich the narrative, because how long we will keep on narrating on their behalf, or like on our behalf or whoever's behalf, but it has to come. That itself is the beginning of the, what do you call, human dignity itself. So, of course, it is all about Swadeshi, and indigeneity definitely is about Swadeshi. And because Gandhi himself was one of the, what you would say, he belonged to Rajkot and the traditional lands of the Kathiawad. So he had his own indigenous upbringing to his narrations. So, there are more dynamics to it, and I really thank Tishant that you brought this whole discourse, and it's an ongoing discourse, you know, like it will not end here, or it will, it brings more questions on the contrary, you know, because whatever we are discussing here, it's not going to be like the final word. It's yeah, going perhaps to bring we should more debate, and it is going to be more diverse discourses are going when to we be. We can reconvene in Vedchi. Okay, yeah, definitely. I look forward to it. So, thanks a lot. And Ashok ji, bahut achha laga aapse wapas se milke. And thank you, everybody. And I think these are my words on my part. Arjun bhai, did you want to say something? Yeah, I want to respond, Bina. It's about Adivasi and tribal. As I understand, tribal is a word given by the British, yes, and written by the Indian government. It has nothing to do with Adivasi culture, tradition, or even identity. And Adivasi is an identity which is out of the any institutional identity. It is not like one identity after Hindu, Muslim, or something like that. Adivasi is an identity which includes includes everything, and it is more about natural identity. To be very specific, it is an identity which has nothing to do with any institution. Other identities are institutional identity based on religion.
I think this is a difference between other identities and Adivasi. Hello. Yes. जब हम आदिवासी थे तो कोई हिंदू नहीं था, कोई ईसाई नहीं था, कोई मुस्लिम नहीं था, कोई सवर्ण नहीं था, कोई अवर्ण नहीं था, कोई काला नहीं था, कोई गोरा नहीं था। इसलिए जो ऐसे ह्यूमन जो हमारी आइडेंटिटी, इसलिए बिना उस वक्त मिले होंगे तो आप मुझसे समझ नहीं अच्छे तरह से पाए होंगे, लेकिन आदिवासी एकता परिषद की मूल बात ये है वो, और उस वक्त का जो क्रिटिसिज्म हमारा होगा वो आज भी इट स्टैंड्स, क्योंकि क्या है कि वो क्रिटिसिज्म मैंने नहीं किया है, बड़े स्कॉलर्स ने क्रिटिसिज्म किया है कि उस जमाने अगर गांधी ने साहस किया होता, क्योंकि ऐसे लोग हजार साल में एक पैदा होते, तो उन्होंने कहा होता कि मैं कोई पर्टिकुलर रिलीजन का नहीं हूं, मैं इंसान हूं, ऐसा उन्होंने बोल दिया होता तो दुनिया में एक बड़ा प्रभाव खड़ा होता मानव धर्म को निष्पन्न होने में। तो वो जो चीज थी, वो चीज हम लोग हम यानी कि मानव जात चूक गई, वो जो एक हम लोगों को फायदा होने वाला था। और दूसरा ये वर्णाश्रम धर्म वाली भी बात है कि वर्णाश्रम धर्म का एक दृष्टि से भी, किसी भी दृष्टि से हम स्वीकार करते हैं तो जो स्थापित हित होते हैं वो स्थापित हित उसका फायदा गैर फायदा ही उठाते हैं। और जो देश में आजादी के बाद गांधी के जाने के बाद हुआ कि आज भी हमारी दलित लड़कियों बलात्कार और हैवानियत की वो विक्टिम्स बन रहे हैं, या दलित हमारे विक्टिम्स बन रहे हैं, आदिवासी विक्टिम बन रहे हैं, तो ये सारी जो स्थिति है ये हम लोगों को भी हम मेरे ख्याल से वो लेवल ही क्रिटिसिज्म का अलग है। वो कोई दूसरे लोग क्रिटिसाइज करते हैं ऐसा ये क्रिटिसिज्म नहीं है। तो सिर्फ इतना कि अगर गांधी इतना साहस करते तो देश में, और इससे संभव है कि उनको जल्दी मार डालते, पहले मार दिए गए होते वो जब बोलते थे, लेकिन उन्होंने जाते वक्त तो यह साहस किया है। आखिर के जो उनके राइटिंग्स है इसमें ये सब चीजें आती हैं। यस, थैंक यू वेरी मच। एंड आई थिंक या दिस इज इंटरेस्टिंग एंड आल्सो इन रिलेशन टू द आइडिया ऑफ ह्यूमन डिग्निटी एंड इट्स रिलेशन टू दिस आदिवासी सिटीजनशिप, यू नो, एंड यू ब्रॉट इन दिस आइडिया ऑफ ह्यूमन इंसानियत एंड आदिवासी थिंग, सो दैट्स इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग by birth we are citizens. It is not the state who gives us citizenship. That is right. The country. Yes. Why that state is... should give us the citizenship? Yes. And we are born is... here. So Gandhi... by birth we are citizens of this country. Right. So I think would. Shangita di, are you there? Hello? Maybe she's... I'm there, I'm hearing. Oh, I yes. I just turned off the video, that's all. I've been hearing the discussion. So would you like to just say some words as we are finishing up? Well, I've learned hugely, hugely from the discussions today. It opened up many, how should I put it? It made me think in very different ways. It's very thought-provoking. And so thank you very, very much. It makes a lot of sense to keep the discussions on, because I think you got a set of very interesting people together coming from different perspectives. So thank you hugely, Nishan. Thank you very, very much. Yes. Thank you so much for participating. I really appreciate it. Thank you for organizing this. Thank you. And I hope we can sort of get together or try to do something in the future. Yes, sure. Hi, Claire, would you like to say something? I wanted to say congratulations, and this has been fabulous. And I am really, really, really sorry
that I do not speak Hindi. Oh, yeah, you can learn next time. I might have to. You're already Japanese is pretty good, so. Alok? Hello. Hello. Nishant, it was a learning experience for me. And as we many times speak like about Gita, that may any time you read, you get a new meaning. And how much you have read about Gandhiji, right? I'm now 48 plus, but at least for 45 years, I have been reading about Gandhiji, either in school or in some speeches or through something, but still there are so much to learn about him, so much to know about his thought process, so much to understand not only where Gandhi had gone, what is their opinion, but what is the relevance of Gandhiji today in places like, we talked about many Adivasi community. For an example, I work among Bondos, Nagas, Juwangs, where Gandhiji had never gone, neither their Bondos are literate enough. But still, how much they know about Gandhiji, that makes me now inquisitive, that next time when I feel, I would certainly try to collect some data, what they learn about Gandhiji, or that they learn through people, or what do you think about that man? It's eye-opening. Thanks. Thank you, Alok, for helping me organize this and, sponsoring it together. And yes, and thank you, of course, to Ashok Bhai and Dr. Jitendra for it was a very nice way to end the discussion. Before we end, I just wanted to add, we are missing Chris Wilson, one of our team members. In fact, this project is funded to Professor Smith, Professor Chris Wilson from Flinders University, and in IIT, Dr. Nishant and myself. So due to some unavoidable reason, Chris Wilson couldn't attend today's webinar, but certainly we'll pass on what we discussed to him and we'll try to hear what is his opinion. Yes, certainly. I think you wanted to say something, Nishant. Huh. I saw him. Either he was saying goodbye or he put his hand up. Who? Daniel. Sorry, just if I may, just very briefly, because something came to mind, which is the relevance of the People's Linguistic Survey of India. To all of this. And the question came into the chat about the receptivity of Adivasis and Adivasi representatives to the linguistic issues raised by the national education policy. I think there's going to be a fruitful interplay there between the work that's gone on under the auspices of the People's Linguistic Survey. And as a second point in response to Professor Alok and what he was saying, given that it was it Gandhi's, the birth 150th anniversary of Gandhi's birth centenary or something recently? Yeah. In West Bengal, a group of scholars produced a series of texts translating Bengali Gandhian ideas into English, I think it was. So there was a translation work that went on in recognition of the significance of the kind of Gandhian ethos to literature in Bengali. Mm. Thanks, Daniel. Read through. Interesting. Yeah. So, yeah, it was just interesting to see how these ideas have traveled and in different places, And I think we had a really nice, Jharkhand we brought up and Gujarat. And, these are two places I've worked in too. So, this has been very great to kind of get people together who have been in these different areas. Thank you very much, everyone. Johar. And we will... Johar. And we'll see you, and hopefully, yes, I hope to see all of you and continue the conversation.